यार आज जब मैं मोबाइल चला रहा था तभी अचानक लाइट बंद हो गया। फिर गैस मुझे बहुत ज्यादा गर्मी लगने लगा और मैं सोचने लगा क्या किया जाए। तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया आया और मैंने एक पीवीसी पाइप का टुकड़ा ले लिया और एक डीसी मोटर लिया और एक फैन लिया और गैस जो मोटर था उसे आपस में पाइप के साथ चिपका लिया और एक कार्डबोर्ड लिया और एक बैटरी लिया और उसे आपस में चिपका लिया। तो ऐसा हमारा टेबल फैन है बन के रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। तो चलिए इसे चला कर देखते हैं। लेकिन नहीं गई, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो। कर दिया? तो चलिए इसे चलाते। फिर मैंने उसके बटन को जैसे ही ऑन किया तो उसमें से हमें बहुत ही अच्छा सा ठंडा ठंडा हवा आने लगा और गैस मेरा पूरा गर्मी है वो